Hello friends, welcome to Hanky's Academy. Today I am going to discuss questions asked in DMRC JE exam on 9th April morning and evening session. These are some few questions. So let's start. Under light load condition, voltage at receiving end is higher than sending end. This effect is known as Ferrante effect. In Ferrante effect, VR is greater than VS. इस कंडीशन को कंपनसेट करने के लिए शंट में एक इंडक्टर लगाते हैं. द सेकेंड क्वेश्चन इज टॉर्क रिस्पॉन्सिबल फॉर मूवमेंट ऑफ पॉइंटर इन इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट इज द टॉर्क इज डिफ्लेक्टिंग टॉर्क टीडी विच रिप्रेजेंट एज टीडी. थर्ड क्वेश्चन इज योक ऑफ डीसी मशीन इज मेड अप ऑफ कास्ट आयरन. फोर्थ क्वेश्चन इज विच टाइप ऑफ डैम्पिंग इज यूज इन मूविंग कॉयल इंस्ट्रूमेंट्स. मूविंग कॉयल इज PMMC विच इज परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉयल. डैम्पिंग इज ED करेंट डैम्पिंग. अनदर थ्री दीज आर टाइप्स ऑफ डैम्पिंग एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग्स फ्लूइड फ्रिक्शन डैम्पिंग and AD current damping. Air friction and fluid frictions are used in another type of instruments like EMMC, MI. And the fifth question is, what is the frequency of 4-pole synchronous machine running at 1500 RPM? 1500 RPM is the speed of synchronous and NS is equal to 120 f/P, where P is 4. Now put the values in equation 1500 equal to 120 into f by 4. After solving this, frequency is 50 hertz. What are pentavalent impurities? Pentavalent impurities are group 15 elements, which is nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony and bismuth. These pentavalent impurities made n-type semiconductors. N-type semiconductors have extra electrons, and majority carriers are electrons. Seventh question is, when does synchronous motor produces magnetic flux? Synchronous motor produces magnetizing flux at lagging power factor. Magnetizing flux produces at lagging power factor, and demagnetizing flux produces at leading power factor. And in generator, synchronous generator, magnetizing flux produces at leading power factor. Leading power factor means at that time it acts as capacitor. Now the question 8 is, what are trivalent impurities? Group 13 elements like aluminium, gallium, indium, these are 13 group elements, and p-type semiconductors, they produce p-type semiconductor in which holes are majority charge carriers and electrons are minority charge carriers. Ninth question is, which type of losses affect when laminations are thin? Laminations hum karte hain कहीं भी, मतलब जैसे अगर जहाँ से भी करंट हमें लेना है, लाइक आर्मेचर हुआ और वहाँ पे कोर हुआ, उस पर लैमिनेशंस करते हैं. लैमिनेशंस जनरली ईडी करंट लॉसेज को कम करने के लिए किया जाता है. तो यहाँ पे ये आंसर ईडी करंट लॉसेज होगा. इसमें और भी बहुत सारे ऑप्शंस थे, जैसे कॉन्स्टेंट लॉसेज, हिस्टेरेसिस लॉसेज. बस हिस्टेरेसिस लॉसेज को कम करने के लिए लैमिनेशंस का यूज नहीं किया जाता, उसमें CRGO टाइप ऑफ कोर्स का यूज किया जाता है. टेरेसिस अफेक्टेड बाय आयरन टाइप. व्हाट इज वोल्टेज रेशियो इन स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर? वोल्टेज रेशियो के इज सेकेंडरी वोल्टेज डिवाइडेड बाय प्राइमरी वोल्टेज. इफ स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर मीन्स सेकेंडरी वोल्टेज इज लेस देन प्राइमरी वोल्टेज, देयरफॉर K value is less than 1. Next question is,
what is the condition for maximum efficiency? Maximum efficiency ke liye copper loss is equal to the iron loss. Copper loss also called variable losses, and iron losses also called constant losses. Means we can say that variable losses is equal to the constant losses at maximum efficiency. Twelfth question is, where does shaded pole machine used? Shaded pole machines are single phase induction machines. These are used in low rating machines. These are low rating machines and used in toys. 20 to 50 watt machine used in toys. Where does coal used as a fuel? Coal used as a fuel in thermal power plant and some other types of fuel like in nuclear power plants we use uranium, natural uranium or enriched uranium, and in hydro power plants water are major constituents. 14th question is, this turbine is used in hydro power plant for head ranging from 70 to 300 meters. 70 to 300 meters uses Francis turbine. Pelton turbine also we can use, but Pelton turbines have higher range also, means this can be used greater than 500 meter heads also. Therefore the answer is Francis turbine. Question 15th is, what are the conditions for series resonance? Series resonance conditions is impedance is minimum and current is maximum. Impedance minimum kaise hota hai? Kisme inductive reactance and capacitive reactance dono equal hote hain. Aur ye opposite bhi hote hain. That's why these cancels each other and the resultant impedance is resistance only, and therefore current is maximum. Next question is question number 16th. Transistor works on which point? Transistor works on quiescent point. Isme options the bahut ajeeb the, like saturation point, cutoff point. There is no saturation points in transistor. Transistor mein saturation region hota hai, active region hota hai. और ये क्वेसेंट पॉइंट एक्टिव रीजन में ही होता है जब एक ट्रांजिस्टर एक्टिव रीजन में वर्क करता है. ड्यूरिंग फॉरवर्ड बायस डायोड एक्ट एज, फॉरवर्ड बायस में डायोड शॉर्ट सर्किट की तरह एक्ट करता है क्योंकि उस समय पूरी की पूरी करंट डायोड से पास हो रही होती है एंड उस समय ऑन कंडीशन भी इसको कहा जाता है, पीएन जंक्शन डायोड को, तो ये शॉर्ट सर्किट पे काम करता है. 18th क्वेश्चन, ड्यूरिंग रिवर्स बायस डायोड एक्ट एज, रिवर्स बायस में डायोड ओपन सर्किट की तरह एक्ट करता है. ये सारा का सारा वोल्टेज डायोड के अक्रॉस ही अपीयर हो जाता है. रिवर्स बायस का मतलब ये होता है कि नेगेटिव वाला पोर्शन बैटरी का उसके पी पे, पीएन जंक्शन के पी टाइप पे लगाते हैं और पॉजिटिव वाला एन टाइप पे, और ये ओपन सर्किट की तरह काम करता है. व्हाट इज द रेजिस्टेंस ऑफ करंट सोर्स? रेजिस्टेंस ऑफ करंट सोर्स इज इनफाइनाइट. क्वेश्चन नंबर 20th इज, व्हाट इज द रेजिस्टेंस ऑफ वोल्टेज सोर्स? वोल्टेज सोर्स रेजिस्टेंस इज जीरो ऑलवेज, जनरली आइडियल केस में जीरो होता है. क्वेश्चन नंबर 21st इज, what is the expression for resonant frequency, resonant angular frequency, omega? Resonant frequency generally f ko represent karta hai aur resonant angular frequency omega ko represent karta hai, and f is equal to omega by 2 pi, and the value of omega is 1/√LC. ये वैल्यू 1/√LC ओमेगा की सीरीज और पैरेलल दोनों ही रेजोनेंस में सेम आती है.
Question number 22nd is, which type of control rod is used in nuclear power plant? बहुत सारे तरीके के कंट्रोल रॉड होते हैं, लेकिन जिस हिसाब से ऑप्शन आया था, कैडमियम इज द राइट आंसर. एंड द कैडमियम यूज्ड इन बॉयलर वाटर रिएक्टर एंड PWR विच इज प्रेशराइज्ड वाटर रिएक्टर. एंड अदर टाइप्स ऑफ ऑल्सो कंट्रोल रॉड आर हैवी वाटर एंड ऑल. कंट्रोल रॉड जनरली एमिशन ऑफ न्यूट्रॉन्स को कंट्रोल करता है, मीन्स फिजन के रेट को, फिजन जो उसमें न्यूक्लियर पावर प्लांट्स में होता है उसके रेट को कंट्रोल करता है, फिजन के रेट को. एंड द क्वेश्चन नंबर 23rd इज, व्हाट इज द वर्किंग ऑफ कम्यूटेटर इन डीसी जनरेटर? डीसी जनरेटर में हम कम्यूटेटर जनरली इसलिए लगाते हैं ताकि एसी से डीसी में करंट या वोल्टेज जो भी वो कन्वर्ट हो सके. अब हम जनरेटर कभी भी जनरेट सिर्फ एसी ही कर सकता है, डीसी डायरेक्टली जनरेट नहीं होता, इसलिए कम्यूटेटर डीसी जनरेटर्स में हम कम्यूटेटर लगाते हैं डीसी को एसी को कन्वर्ट करके डीसी में लेने के लिए. एंड क्वेश्चन नंबर 24th इज, हाउ डज करंट स्प्रेड ओवर द कंडक्टर इन डीसी डिस्ट्रीब्यूशन? डीसी डिस्ट्रीब्यूशन में करंट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होता है ओवर द क्रॉस सेक्शन ऑफ द कंडक्टर, क्योंकि एसी में ऐसा नहीं होता. इस एसी में इसलिए ऐसा नहीं होता क्योंकि एसी में स्किन इफेक्ट होता है, और ये स्किन इफेक्ट ये होता है कुछ फ्लक्स की वजह से. एसी में फ्लक्स होगा क्योंकि एसी वेरिएबल है, वेरी करता रहता है करंट पॉजिटिव टू नेगेटिव, उसकी वजह से फ्लक्स डेवलप होता है, और इस फ्लक्स डेवलप होने की वजह से स्किन इफेक्ट होता है, करंट स्किन पे चली आती है. ऐसा समझ लो कि स्किन पे आ जाती है और अंदर की साइड में करंट कंडक्टर के बीच में करंट जीरो के लगभग हो जाती है, उसकी वजह से ये लॉस है एक तरीके का स्किन इफेक्ट. क्योंकि अगर ओवरऑल में करंट फ्लो करेगी तो अच्छा इफेक्टिव एरिया ज़्यादा होगा करंट का और लॉसेज कम होंगी. इसमें इफेक्टिव एरिया कम होता है करंट का फ्लो करने का, और डीसी में ऐसा कुछ भी नहीं होता, इसलिए ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होती है. And 25th question is, if plant load power factor is 0.75 and average power consumed is 15 kilowatt, then find the maximum value of power. Pmax is equal to what? Pmax is equal to total average power divided by load factor, because the formula is load factor equal to average power P average divided by P max, and this the after calculation P max is equal to 20 kilowatt. Next question is 26th question. For maximum power transfer to the load, the value of load resistance is. For maximum power transfer, the load resistance is equal to the source resistance. और load resistance is equal to source resistance important नहीं है. अगर इम्पिडेंस की बात की जाए, अगर इम्पिडेंस है तो लोड इम्पिडेंस इज इक्वल टू सोर्स इम्पिडेंस का स्टार कॉन्जुगेट, कॉन्जुगेट लेते हैं. मीन्स अगर एक्सएल या एक्ससी है सिस्टम में तो उनका कॉन्जुगेट आएगा, जे माइनस में हो जाएगा बस, बाकी आर सेम रहेगा. क्वेश्चन नंबर 27th इज, सॉरी, विच टाइप ऑफ वाइंडिंग इज यूज इन डी सी मशीन फॉर हाई करेंट? हाई करेंट के लिए लैप वाइंडिंग यूज करते हैं जनरली. लैप वाइंडिंग में नंबर ऑफ पैरेलल पास ज़्यादा होते हैं और सीरीज में एलिमेंट्स कम होते हैं, इसलिए हाई करेंट फ्लो होती है. और वहीं वेव वाइंडिंग में नंबर ऑफ पैरेलल पास तो सिर्फ कम, बहुत कम होते हैं, वो उसमें नंबर ऑफ पैरेलल पास पोल पे डिपेंड नहीं करते एक्चुअली, और लैप वाइंडिंग में पोल पे डिपेंड करते हैं, इसलिए नंबर ऑफ पैरेलल पास ज़्यादा होते हैं. तो वेव वाइंडिंग में क्या वैल्यू होगी हाई की? हाई वोल्टेज हाई होगा, और लैप वाइंडिंग में करंट हाई होगी. एंड द क्वेश्चन नंबर 28th इज, ऑयल एंड ट्रांसफॉर्मर इज यूज फॉर, ऑयल यूज फॉर इंसुलेशन एंड कूलिंग बोथ पर्पज. उसमें और भी ऑप्शन थे, सिर्फ इंसुलेशन था, कूलिंग था, और भी बहुत सारे ऑप्शन थे, लेकिन इंसुलेशन और कूलिंग ये दोनों ही करता है ऑयल ट्रांसफार्मर में.
29th is, if reading of watt meter is W1 and W2, then what is the expression to find power factor? Generally, अगर W1, W2 दो readings हैं watt meter की, तो 10 theta equal to root over under root 3 W1 minus W2 divided by W1 plus W2 होता है. इससे हम theta की value निकाल सकते हैं, theta या phi जो भी बोलो मतलब. तो अब cos theta की value, theta की value को हम वहाँ पे put कर देंगे, ये हो जाएगा cos inverse is 10. No, sorry, cos inverse नहीं होता है ये, theta की value सिर्फ 10 inverse under root 3, 10 inverse under root 3 W1 minus W2 divide by W1 plus W2 होता है. अब यहां से हम थीटा की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं और हम पुट कर देंगे कॉस में और हमारा पावर फैक्टर निकल जाएगा. क्वेश्चन नंबर 30 है, दिस फाइंड स्लिप ऑफ 4 पोल इंडक्शन मोटर रनिंग एट 1440 आरपीएम. अच्छा, इसमें कुछ भी नहीं दिया हुआ है कि कितने हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है. तो जनरली हम ये जानते हैं कि फ्रीक्वेंसी एफ जो होती है वो 50 हर्ट्ज ही लेते हैं हम. तो 50 हर्ट्ज लेके हम एनएस की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं. एनएस इज 120 f/p एंड बाय कैलकुलेटिंग इट्स वैल्यू इज 1500 आरपीएम एंड पुट दीज वैल्यूज 1500 आरपीएम एंड 1440 आरपीएम इन दिस इक्वेशन एनएस माइनस एनआर बाय एनएस. And after this, we get 0.04. And we also said that 4% slip in induction motor. Another question is question number 31st. In synchronous machine, DC supply is given to. DC supply synchronous machine mein field winding pe dete hain. 32nd question is Bulchow's relay is used in protection of transformers. Transformer के internal fault के लिए Bulchow's relay को use किया जाता है protection के लिए. External fault के लिए तो और भी बहुत सारे relays हैं, लेकिन internal fault के लिए ये एक relay है. ये gas के उस gas पे depend करती है. जब fault होता है transformer में तो कुछ तरह की gas जैसे H2, C2H2, CH4 ये release होता है और alarm बोलने लगता है, जिसकी वजह से ये relay act करता है. Question number 33rd is over excited synchronous motor act like a capacitor. कैपेसिटर की तरह ये एक्ट करता है क्योंकि ये लीडिंग पावर फैक्टर पे काम करता है. और यही सिंक्रोनस जनरेटर एट ओवर एक्साइटेड इस टाइम पे वो इंडक्टर की तरह काम करता है क्योंकि वो लैगिंग पावर फैक्टर पे काम करता है, लैगिंग पावर फैक्टर पे. एंड 34th इज इन सीरीज रेजोनेंस सर्किट इफ रिजल्टेंट रिएक्टेंस इज इंडक्टिव देन द इंडक्टिव वोल्टेज विल. अगर रिजल्टेंट रिएक्टेंस इंडक्टिव है, इसका मतलब इंडक्टिव होने का मतलब क्या हुआ कि करंट लैग कर रही होगी 90 डिग्री से. और अगर ओवरऑल वोल्टेज की बात की जाए तो उसमें एक रेजिस्टेंस भी होगा जो इसकी वजह से करंट की लैग की करने की वैल्यू कुछ थीटा होगी जो आर और ओमेगा एल मतलब एक्सएल की वैल्यू पर डिपेंड करेगा. इसलिए ये जो ओवरऑल करंट है सीरीज में वो सब में सेम है, रेजिस्टेंस में भी सेम है और इंडक्टर में भी. तो इसकी वजह से करंट से वोल्टेज लीड करेगा 90 डिग्री. ठीक है, ये वोल्टेज होगा वी एल जो इंडक्टिव वोल्टेज कहलाएगा और ये करंट से 90 डिग्री के लीडिंग पे होगा. ठीक है, 35th क्वेश्चन इज इलेक्ट्रोडायनोमीटर टाइप वॉट मीटर रीड्स. ये एसी और डीसी दोनों में काम करता है. इलेक्ट्रो डायनोमोमीटर टाइप वोल्टमीटर है वो एसी और डीसी दोनों में काम करता है. बहुत सारे ऑप्शन थे जैसे एसी था, सिर्फ डीसी था, बहुत सारे बच्चों ने सिर्फ एसी किया होगा लेकिन डीसी पे भी काम करता है. 36th क्वेश्चन है व्हाट इज द वैल्यू ऑफ के इन स्टेप अप ट्रांसफार्मर. अभी पहले भी एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर के लिए था क्वेश्चन जो इवनिंग शिफ्ट में आया था और ये स्टेप अप ट्रांसफार्मर आया था मॉर्निंग शिफ्ट में. वही सेम के की वैल्यू सेकेंडरी डिवाइड बाय प्राइमरी होती है. सॉरी ये एस लिख दिया मैंने, चलो कोई नहीं, एस की वैल्यू सेकेंडरी डिवाइड बाय प्राइमरी होती है. और यहाँ पर
स्टेप अप करना है. स्टेप अप करना यानी सेकेंडरी वोल्टेज ज़्यादा होगा प्राइमरी वोल्टेज से, इसलिए के की वैल्यू ग्रेटर देन वन होगी. तो कंफ्यूज मत होना. ये थे कुछ क्वेश्चंस, और आगे के क्वेश्चंस को देखने के लिए सब्सक्राइब टू माय चैनल. थैंक यू.